नमस्कार, चैनल 67 न्यूज़ में आपका स्वागत है। मैं हूं देवेंद्र कुमार। इस समय मौजूद हैं आजमगढ़ ज़िले के मेनगर थाना क्षेत्र के अंतर्गत पड़ने वाले इब्राहिमपुर गांव में। यहां के रहने वाले जय किशन और उनके मित्र हीरालाल बुधवार के शाम मेनगर की तरफ से आजमगढ़ की तरफ जा रहे थे और बुधवार की रात 8 बजे उनका एक दूसरी बाइक सवार सुरेंद्र गुप्ता, जो कि देवइत बाजार के रहने वाले थे, उन्हीं के साथ उनका एक्सीडेंट हो जाता है। एक्सीडेंट इतना भीषण होता है कि सुरेंद्र गुप्ता उर्फ चिंटू तत्काल उनकी मृत्यु हो जाती है। पोस्टमार्टम करके अंतिम संस्कार उनका कर दिया गया है। इस समय हम जय किशन के घर पर हैं। उनका घर पीछे तस्वीरों में आप देख सकते हैं। उनके घर के लोग बता रहे हैं कि उनकी हालत काफ़ी खराब है और हीरालाल है, जो हीरालाल चौहान, उनकी भी कंडीशन बहुत ज़्यादा खराब है। परिवार इस समय परेशान है, दुखी है और ये दोनों बालक है जिनकी उम्र 16 साल और 20 साल के करीब है। दोनों बाइक से मेनगर की तरफ देवइत बाजार जा रहे थे और देवइत में ही उनका एक्सीडेंट हो गया। हम परिवार से बात करके जानने का प्रयास करेंगे कि क्या हुआ था। कहाँ जा रहे थे दोनों बच्चे? हीरालाल और जयकिशन कहाँ जा रहे थे अब शाम को? हमके का मालूम साहब। अच्छा, घर पे कुछ बताया ना नहीं? हमने सुत गेल, हमके पता ना अच्छा, रहल। 8 मतलब बजे। जग 8 हाँ, बजे हम तनी हमर खाना पीना तबीयत खा लिए खराब थे। रहा, हम खैली वो खैने। हुँ, मला ये रे लोग रहल यहाँ बस, अब हम वही में रहली, हमके का पता हुँ। अब वो कैसे लोग गए ने। अच्छा, हाँ, कुछ बताया नहीं कहाँ जा रहे हैं? नहीं ना पता भी नहीं चला कहाँ जा रहे हैं? नहीं पता है ना 8 चला। बजे तो अंधेरा हो जाता है। नहीं 8 बजे लोग यारे यारे पीछे रहना हुँ, जगते सब लोग रहल। हुँ, अब हमके का मालूम, हम तो हुँ। सुतनी। तो अभी एक्सीडेंट हुआ तो हॉस्पिटल में है। क्या बोल हाँ, रहे हैं डॉक्टर, कुछ बता रहे हैं कैसे तबीयत कैसे है उनकी? अब तबीयत तबीयत तो बताओ तो खराब है। हुँ, अभी लोग कुछ अंगूरी खा से पी चल नहीं पा रहे? कुछ नहीं, सब बंद है। इशारे से बात कर रहे हैं ना? हाँ, आईसीयू में डाले वहाँ कौन? कुछ अच्छा, नहीं। आईसीयू में है। हम्म, कौन-कौन है हॉस्पिटल में इस समय? अब वो काम तो अब शिवा हॉस्पिटल आजमगढ़। वहाँ से के है घर के वहाँ पे है? वहाँ पर अशोक वहाँ उनका उनके बस। मम्मी? हाँ, अच्छा, हेलमेट लगाए थे? हेलमेट लगाए लगौले रहलू ये लोग हुँ, तो पहने वो लोग। अब वो लोग गई न तो वो लोग जानिए ना, अब हम का रात में जानी। और तो तबीयत खराब है, हमको सुतल रहनी। अच्छा हाँ, फ़ोन कौन किया? अब हमके का मालूम को लड़का वो देवे थे किसके? कहीं वो हरे का कहीं ना लोग वो अच्छा, हरे ये का। 2 मिनट। जय किशन और हीरालाल इस गांव से रात के करीब 8 बजे निकलते हैं और उनका एक्सीडेंट हो जाता है। दादी बता रही हैं कि हमें बिना बताए घर से निकले और कब एक्सीडेंट हुआ हमें पता भी नहीं चला। फिर कैसे पता चला इन लोगों को खबर? इनकी माँ ने फ़ोन किया अपने बेटे पे? बेटे पे कहाँ कि हो? कहाँ हो? तो अच्छा, उस टाइम उन्होंने बताया, दूसरा कोई उठाया मोबाइल तो वो बताया अच्छा, कि जो है कि एक्सीडेंट इनका हो चुका है। अच्छा हो चुका था। हाँ, तब मालूम पड़ा। तब यहाँ से घबराए होंगे सब, हाँ, भागे होंगे, है ना? गए होंगे। अच्छा, हुँ, कौन-कौन गया? अब जाने वाले का तो नाम मैं नहीं बता अच्छा, सकता हूँ अच्छा। कौन-कौन गए। दादा 8-9 लड़के गए थे फिर बैगी से। 8-9 अच्छा, बाद में जब एक्सीडेंट बाद हुआ। में हाँ, एक्सीडेंट के बाद गए हाँ, हाँ। कि देखे सही हुआ है कि गलत हुआ। अच्छा, सही बात है कि झूठ बात है? हाँ, तो वहाँ गए तो उसका एक्सीडेंट हो गया था, गाड़ी आ चुकी थी। एम्बुलेंस? हाँ, और उनको उनको लेटा के ले जाने लगी तो इसी में से अच्छा, लड़के गए साथ। अगर फ़ोन नहीं आता तो कैसे पता चलता? अब फिर तो नहीं पता चलता ना। हैं? इधर से अगर फ़ोन नहीं नहीं फ़ोन करते तो फिर जल्दी नहीं तो पता वो चलता। लोग तो फ़ोन लॉक भी नहीं खोल हाँ, पाते। लॉक भी नहीं खोला तो बेहोश थे लोग, हाँ, बेहोश रहे होंगे। बेहोश थे। फ़ोन नहीं आता, जाता तो कैसे पता चलता? पता नहीं चलता, वो लोग तो बेहोश थे उस समय। हाँ, हाँ। जबकि उसकी माँ फोन की कि बेटा कहाँ हो, तो दूसरा कोई उठा के बताया तब जाके पता कि चला। उनका एक्सीडेंट हो चुका है, आप लोग आए। अच्छा, यही केस हीरालाल के साथ भी हुआ होगा? हाँ, हीरालाल को हाँ। उसी से तो पता चला कि हीरालाल को दोनों अच्छा, उनको एक्सीडेंट, भी हुआ पता चला। दोनों हाँ, एक ही दोनों बाइक साथ पे थे में। ना, अच्छा एक ही दोनों बात। एक ही चला बाइक। कौन रहा ये था? किस हीरा चला। हीरालाल चला रहा था। इसको इनको चलाने नहीं आता है? नहीं, अभी गाड़ी इसको बैक चलाने नहीं आता जय किशन को। साइकिल चला ही ना तो गाड़ी कहाँ से इस समय हीरा जो है सदर में है, हुँ, हुँ। जय किशन शिवा में। जैसे मैं पूछना चाहता हूँ इस केस से हट कर कि आजकल के लड़के हैं मोटरसाइकिल पा जाते हैं, पूरा स्पीड से चलाते हैं। इस अब बारे तो में भाई आपका क्या? उसके बारे में चलाने वाला ही जान सकता है, नहीं, कितना अपने चलाएगा, क्या करेगा। परिवार को देखना चाहिए, मना करना चाहिए ऐसी। वो तो नहीं, बात सही आप कह रहे हैं, अब चलाने वाला ही जानेगा कितना तेज चलाता है, कितना धीमा सर चलाता है। वैसे वो चलाने में बहुत निपुण था, अच्छा, जो कि 4 चक्का भी चलाता है, हाँ, हाँ। ट्रक भी चलाता है, हीरा? हीरा। अच्छा। लेकिन कुदरती दिन वो भिड़ गया। हाँ, अच्छा सही कह रहे।
तो ये अनट्रेंड लड़का नहीं था, हाँ, हाँ, वो बड़ी गाड़ी का ड्राइवर, बड़ी गाड़ी हाँ, भी हाँ। बड़ी गाड़ी चलाता था। इस समय हम आजमगढ़ जिले के मेहनगर थाना क्षेत्र के इब्राहिमपुर गांव में है। यहाँ पे जय किशन चौहान और हीरा चौहान बुधवार की शाम को बिना घर से बताए आजमगढ़ की तरफ जा रहे थे। मेहनगर से आजमगढ़ के बीच में देवैत बाजार पड़ती है, वहां पर उनका एक्सीडेंट हो जाता है। दुर्भाग्य ये है कि जिनके साथ होता है उनकी मृत्यु हो जाती है। अभी इनकी हालत स्थिर है, ये लोग बच गए हैं लेकिन आईसीयू में एडमिट हैं। लगातार पुलिस और जिला प्रशासन और रोड सेफ्टी के लिए लेकर तमाम जागरूकता फैलाती है, लेकिन आए दिन इस तरह के एक्सीडेंट हो रहे हैं। इससे बचने की ज़रूरत है और रोड पे चलने से पहले हेलमेट ज़रूर लगा कर चलें। आप वीडियो को शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं अगली वीडियो में। चैनल 67 न्यूज़ के लिए मैं देवेंद्र कुमार, आजमगढ़।